आजकल ऑफिस का काम हो, पढ़ाई हो या एंटरटेनमेंट, लगभग हर काम के लिए हम लैपटॉप का इस्तेमाल करते हैं। लगातार इस्तेमाल के दौरान कई बार लैपटॉप का फैन तेज आवाज करने लगता है। इससे लोग डर जाते हैं कि उनका लैपटॉप खराब हो गया है। लेकिन हर बार फैन का तेज आवाज करना किसी बड़ी खराबी का संकेत नहीं होता। कई मामलों में कुछ आसान उपायों की मदद से घर पर ही समस्या को कम किया जा सकता है। दरअसल लैपटॉप के अंदर प्रोसेसर और दूसरे कंपोनेंट लगातार काम करते रहते हैं, जिससे गर्मी पैदा होती है। इस गर्मी को बाहर निकालने के लिए लैपटॉप में फैन लगाया जाता है। ऐसे में जब लैपटॉप ज्यादा गर्म होने लगता है तो फैन तेज स्पीड से घूमता है। इसी वजह से उसकी आवाज भी बढ़ जाती है। इसके अलावा धूल मिट्टी जमा होना, पुराने सॉफ्टवेयर या लैपटॉप को गलत तरीके से इस्तेमाल करना भी फैन की आवाज बढ़ने की वजह बन सकता है। आइए बात करते हैं कि घर बैठे आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। जब लैपटॉप से आवाज आए तो उसे साफ करने का सबसे आसान तरीका उसके एयर वेंट्स को साफ रखना है। लंबे समय तक इस्तेमाल के बाद लैपटॉप के वेंट्स में धूल जमा हो सकती है। इससे हवा का रास्ता प्रभावित होता है और गर्म हवा ठीक से बाहर नहीं निकल पाती। नतीजे में फैन को ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है और उसकी आवाज बढ़ सकती है। वेंट्स को साफ करने के लिए छोटे ब्रश या फिर कंप्रेस्ड एयर कैन का इस्तेमाल किया जा सकता है। सफाई करते समय लैपटॉप को पूरी तरह बंद रखें और उसे पावर सोर्स से हटा दें। इसके अलावा लैपटॉप का इस्तेमाल करने का तरीका भी फैन की आवाज पर असर डाल सकता है। कई लोग लैपटॉप को बेड, तकिए या कंबल पर रखकर इस्तेमाल करते हैं। इससे लैपटॉप के नीचे मौजूद एयर वेंट्स ब्लॉक हो सकते हैं और हवा का सही तरीके से आना जाना रुक सकता है। इस वजह से लैपटॉप ज्यादा गर्म हो सकता है और फैन तेजी से चलने लगता है। इसलिए लैपटॉप को हमेशा टेबल जैसी सख्त और समतल सतह पर इस्तेमाल करना बेहतर है। जरूरत पड़ने पर कूलिंग पैड का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, जिससे एयर फ्लो बेहतर बनाने में मदद मिल सकती है। कई बार लोग लैपटॉप में पहले टैब को बंद किए बगैर ही दूसरा खोल लेते हैं। ऐसे में बैकग्राउंड में ऐप्स चल रहे होते हैं जो प्रोसेसर पर ज्यादा लोड डाल रहे होते हैं। ये भी आवाज आने की एक वजह हो सकती है। यूजर को कई बार इसकी जानकारी भी नहीं होती कि कौन सा ऐप ज्यादा सीपीयू इस्तेमाल कर रहा है। जो ऐप जरूरी नहीं है और इस्तेमाल में नहीं है, उन्हें बंद करने से प्रोसेसर पर लोड कम हो सकता है। लोड कम होने पर लैपटॉप का तापमान भी सामान्य हो सकता है और फैन की स्पीड और आवाज कम होने की संभावना बढ़ जाती है। अगर बताए गए तरीकों को अपनाने के बाद एयर वेंट साफ करने, लैपटॉप को सही सतह पर रखने और गैर जरूरी ऐप्स बंद करने के बाद भी फैन लगातार बहुत तेज आवाज करता है, तो समस्या सिर्फ गर्मी या फिर ज्यादा सीपीयू लोड की नहीं हो सकती। ऐसी स्थिति में लैपटॉप को खुद खोलकर फैन या फिर अंदर के दूसरे पार्ट्स को ठीक करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इससे डिवाइस को और नुकसान पहुंच सकता है। बेहतर है कि लैपटॉप की जांच किसी अनुभवी टेक्नीशियन या फिर सर्विस सेंटर से ही कराई जाए। वीडियो डेस्क अमरुजाला.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।